हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर टेक्निकल वीडियो। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन की वॉल्यूम को तेज कर सकते हो। तो वीडियो में आगे तक बने रहो। ओके। ये मोबाइल के वॉल्यूम स्पीकर की आवाज लो हो गई है, अच्छे तरीके से वॉल्यूम सुनाई नहीं देती है। वॉल्यूम बहुत ही स्लो हो जाने के कारण आप किसी भी गाने को अच्छे से सुन नहीं पाते हो या किसी भी वीडियो को अच्छे से सुन नहीं पाते हो। तो इसका सोल्यूशन आज इस वीडियो में मैं आपके लिए ले आया हूँ। इस वीडियो के अंदर आपको मैं ऐसी ट्रिक बताने जा रहा हूँ जिस ट्रिक को आप फॉलो करके अपनी मोबाइल फोन की वॉल्यूम को 200 या 300 या 400 भी कर सकते हो। तो इस वीडियो को एंड तक देख लेना। ये वीडियो ओनली उन्हीं लोगों के लिए जो लोग अपनी इस वीडियो को देख के अपने मोबाइल फोन की वॉल्यूम को बढ़ाना चाहते हैं या इंक्रीज करना चाहते हैं। तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि कितनी मैं इंटरेस्टिंग ट्रिक आपके लिए लेके आया हूँ, कितनी कमाल की ट्रिक आपके लिए लेके आया हूँ। अब आपको मैं इस ट्रिक को प्रैक्टिकली आजमा के दिखा देता हूँ। आगे बढ़ने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम शायद और आप देख रहे हैं आपका इंटरेस्टिंग चैनल बाबू बी टेक। आप अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो हम 400 सब्सक्राइबर की बहुत ज्यादा नजदीक हैं गाइस, तो आप प्लीज थोड़ा सपोर्ट दिखाइए। बड़ा हरामी हो बेटा। जो मेरे दोस्त वीडियो को देख रहे हैं और उन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। तो अब चलते हैं हमारी मोबाइल की स्क्रीन पर। चलिए शुरू कर। तो गाइस, आपको जो डिस्क्रिप्शन से लिंक दी गई है उस लिंक से आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से लिंक को डाउनलोड नहीं करते हो तो आप सिंपली अपने प्ले स्टोर के अंदर आ जाइए। प्ले स्टोर के अंदर जाने के बाद आपको जो मैं आपको नेम दिखा रहा हूँ इस नेम को आपको सर्च मार देना है। तो गाइस, आपको ये नेम दिखाई दे रहा होगा, इस नेम को आपको सर्च मार देना है। बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिए। सिंपली डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। जो मैंने सेटिंग्स कर रखी है इन सेटिंग्स को ही आपको करना है और यहाँ से स्टार्ट कर देना है। अन्यथा आप इस सेटिंग को अगर यूज में नहीं लेते हो तो गाइस आपका स्पीकर फटने का भी बहुत ज़्यादा चांस हो सकता है, इसलिए इस सेटिंग को ही आपको कॉपी कर लेना है। तो गाइस, आपको अब मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ कि कैसा ये वॉल्यूम देता है हमारा। सो गाइस, मैं कोई भी सॉन्ग लगा लेता हूँ। गाइज, हम 400 सब्सक्राइबर के बहुत ज़्यादा नज़दीक है, तो आप प्लीज़ 400 सब्सक्राइबर कर दीजिए एंड वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा अच्छे लगे तो, एंड वीडियो को शेयर वेयर भी कर देना। तो गाइज, आप वॉल्यूम देखिए। तो गाइज, हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, बाय बाय, टेक केयर। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जरूर से, और आपको बता दूं कि सब्सक्राइब भी जरूर से करना। बाय। लाल वाला बटन है उस पे इमरान सॉफ्ट फेंक के मारो या फिर चिकन चीज पराठा, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब यार मैं भी जा रहा हूँ, मुझे अपनी बीवियां बदलवाने जाना है। बाय।